आज मैं आपको बताऊंगा मोबाइल में कीबोर्ड साउंड किस तरह ऑन कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि जब आप मोबाइल में कुछ टाइप करें तो आवाज़ आए, तो किस तरह हम कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। अगर अभी मैं टाइप करूँगा तो कुछ आवाज़ नहीं आएंगी। मैं मोबाइल में टाइप करता हूँ और आपने सुना कि कुछ भी आवाज़ नहीं आई टाइपिंग करते वक्त, क्योंकि अभी कीबोर्ड साउंड बंद है। तो किस तरह हम कीबोर्ड साउंड ऑन कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। कीबोर्ड साउंड ऑन करने के लिए आपको यहाँ पर कीबोर्ड के ऊपर सेटिंग का आइकन है, इस पर क्लिक करना है। फिर आपको प्रेफरेंसेस पर क्लिक करना है और यहाँ से नीचे आकर साउंड ऑन की प्रेस, इसे ऑन कर लेना है। इस तरह आप कीबोर्ड साउंड ऑन कर सकते हैं। और अभी मैं बैक आ जाता हूँ और अब मैं दोबारा टाइपिंग करता हूँ, तो अब जो है आवाज़ आएंगी। इस तरह आप कीबोर्ड साउंड ऑन कर सकते हैं।